हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और जैसा कि आप सबको पता है कि ये वीडियो ना एक सब्सक्राइबर के कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए बना रहा हूँ और दूसरों के लिए भी कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए बनाई गई है। ठीक है। तो ये है सिस्टम असिस्टेंट में जो टाइपिंग होने वाली है उसकी ओरिजिनल क्या स्पीड चाहिए उसके बारे में ये वीडियो है। ठीक है। तो इसको पूरा देखिएगा, आपके लिए बहुत पूरी डिटेल में ये वीडियो बनाया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको पता है, ठीक है, 5 मिनट की टाइपिंग है हिंदी इंग्लिश की। 25 मैक्सिमम मार्क्स है, 25 मैक्सिमम मार्क्स है, यानी 50 नंबर। 20 नंबर SC ST को चाहिए और 22.5 नंबर आपको जनरल या OBC वालों को चाहिए, MBC जनरल। ठीक है। और एफिशिएंसी टेस्ट है 50 नंबर का, 20 मिनट का। और इसमें 20 नंबर आपको SC ST वालों को और 22.5 OBC EWS और जनरल। आगे बात करते हैं। तो अब यहाँ पे दो चीजें आपको पता होगी। हिंदी में पृथ्वीदेव 010 और इंग्लिश में कैलिबरी, ये सबको पता है। यहाँ पर एक बात करना, मिनिमम स्पीड शुड बी, मिनिमम ये है, मिनिमम स्पीड शुड बी 8000 की डिप्रेशन। अब की डिप्रेशन ये पर आवर है, की डिप्रेशन पर आवर। की डिप्रेशन का मतलब होता है कि एक घंटे में आपने कितने की दबाई है, यानी 8000 की मिनिमम आपको दबानी है एक घंटे के अंदर। ये की डिप्रेशन निकलता है ऐसे। तो अब उसके अलावा ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, की डिप्रेशन क्या होता है, एक घंटे में कितनी की दबाई है। ठीक है। तो उसके हिसाब से आपको ये याद रखना है। उसके बाद ये सेकंड चीज, चौथा पॉइंट ये भी याद रखना। देख, स्पीच टेस्ट शैल बी अवॉर्डेड एज पर द फॉलोइंग फॉर्मूला, यानी जो मार्क्स हैं उस फॉर्मूले के आधार पर दिए जाएंगे। 20/800 इंटू नेट स्पीड इन करेक्ट डेप्रेशन पर मिनट। अगर यहाँ पर 8000 की डेप्रेशन निकालें, जो मार्क्स अगर मिलेंगे, तो यहाँ पर 8000 को आप रखोगे ना। ठीक है। 8000 से 8000 कट जाएगा और 20 मार्क्स आपको मिलेंगे। कितने मिलेंगे? 20 मार्क्स, जो आपके लिए सफिशिएंट नहीं है। ठीक है। ये 20 मार्क्स मिलेंगे। तो 8000 कीवर्ड वाला काम यहाँ पर फॉर्मूला गलत हो गया। आगे बात करते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने इसको डिटेल में समझाया। ठीक है। तो 8000 हम की डिप्रेशन मानते हैं ना पर आवर, तो 1600 वर्ड पर आवर होते हैं वर्ड। यहाँ पर एक वर्ड 5 करेक्टर का माना जाता है ज्यादातर एग्जाम में, सभी में ही माना जाता है। ठीक है। तो इसके हिसाब से आपकी स्पीड आती है 26 वर्ड। 26 वर्ड या 27 वर्ड, इसको मान लो 27 वर्ड पर मिनट। वो नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है। पर क्या इससे आपका काम चल जाएगा? नहीं चलने वाला है, क्योंकि एक घंटे में आप 26 वर्ड ही लिख पाएंगे। तो इससे आपके मार्क्स 20 नंबर ही आ रहे हैं। तो आपको यहाँ से दो फॉर्मूले याद रखने हैं। एक तो वर्ड कैसे निकालते हैं, यानी की डिप्रेशन ये 8000/5, जो अपन को ये 1600 आ जाएगा। ठीक है। और वर्ड पर हावर, तो 60 से भाग दे देंगे तो अपने वर्ड आ जाएंगे कितने घंटे में, एक कितने मिनट, एक मिनट में आपको कितने वर्ड लिखने हैं। अगली साइड पे चलते हैं, अगली साइड में इसको डिटेल से बताते हैं। ठीक है। तो अब यहाँ पर देख, 8000 ये अपने बात की थी, 8000 से 8000 कट गया, 20 मार्क्स आएंगे आपके और 26.67 की स्पीड आएगी आपकी, जो सफिशिएंट नहीं है। उसके बाद बहुत सारे कोचिंग वाले हैं, बहुत सारे जो टाइपिंग इंस्टीट्यूट है। मैंने भी उसके उस सब्सक्राइबर के कहने पे मैंने 4 वीडियो देखी, चारों बता रहे 65 की स्पीड चाहिए। अरे 65 की स्पीड क्या होती है आपको मैं, आप पॉसिबल ही नहीं है। उसके बाद 9000 की डिप्रेशन की बात करते हैं। ये फॉर्मूला भी आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, LDC, हाई कोर्ट LDC और जो जो एग्जाम में ये आते हैं उसके अंदर। उसके बाद अगर इससे बात करते हैं, तो ये आपकी स्पीड आती है, मार्क्स आपको मिलेंगे इस 9000 की डिप्रेशन से 22.5, यानी मिनिमम पासिंग मार्क्स आपको 22 की स्पीड से मिल जाएंगे। ठीक है, 22 की स्पीड से मिल गए। उसके बाद आगे बात करते हैं कि इसमें स्पीड क्या हो जाएगी, 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड हो जाएगी। अगर आप 22.5 यानी मिनिमम पासिंग मार्क्स चाहिए, तो आपको 30 की स्पीड तो होनी चाहिए मिनिमम। उसके बाद है 10,000 की डिप्रेशन, यानी एक घंटे में 10,000 बार आपने कोई की दबाई है। तो उससे आप करोगे ना, तो टोटल फुल मार्क्स मिल जाएंगे, 25 मार्क्स मिलेंगे आपको। स्पीड क्या होनी चाहिए? 33.33, यानी 35 के आसपास आपकी स्पीड होनी चाहिए जब आप फुल मार्क्स ले लेंगे। 35 वर्ड पर मिनट, 35 वर्ड पर मिनट, WPM, याद रखना WPM बोल रहा हूँ मैं, 35 वर्ड मिनट। अपने तो आईए में जो एग्जाम दे रहा हूँ ना, उसको 300 ही वर्ड लिखने हैं केवल, 20 वो 15 मिनट में 300 वर्ड। ठीक है। या उसको तो 20 की स्पीड चाहिए मात्र।
तो ये एग्जाम तो आइएगा तो बहुत इजी है, ये इजी नहीं है थोड़ा सा। आपको 35 देखो स्पीड चाहिए, 35 के आसपास स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। तो 35 अगर आप ले आते हो तो आप क्लियर हो। इसके बाद अगर आगे और बात करते हैं, देखिए ये सोनी टाइपिंग जो ज़्यादातर कोचिंग वाले आपको इसी पे टाइपिंग सिखाते हैं, इसके अंदर भी यही फॉर्मूला यूज़ किया गया है, ठीक है। 20/800 इंटू नेट स्पीड इन डेप्रेशन पर हावर। इसको देख के मेरी टाइपिंग जज मत करना, देखो मेरी 25 आ रही है स्पीड, ठीक है, 25 वर्ड पर मिनट। पर ये मैंने केवल 1 मिनट ही देखना, 1 मिनट की टाइम ड्यूरेशन, केवल फॉर्मूला देखने के हिसाब से कैसे मार्क्स मिलते हैं उसके हिसाब से किया था टाइपिंग। तो इसको देख के जज मत करना, ठीक है। उसके बाद देखो मैंने ये भी देखा ये अभी एलडीसी का जो एग्जाम होगा 4000 पोस्टों में, उनमें भी टाइपिंग होती है। तो ये उसका भी मैंने 1 मिनट का देखे देखा, ठीक है। तो उसमें भी सेम फॉर्मूला है, पर इसमें मिनिमम आप 10 मिनट, इसमें टाइम ज़्यादा मिलता है, ठीक है। मिनिमम 10 मिनट तो मिलते ही हैं, आपको होना चाहिए। एक्यूरेसी ठीक ठाक आ रही है। उसके बाद बात करते हैं आगे की। तो यहाँ तक आई होप आप समझ गए होंगे। उसके बाद चैनल से जुड़े, ये मैंने अभी देखो कोडिंग मेरी बहुत अच्छी है, मैं एज ए एंड्रॉयड डेवलपर भी काम कर चुका हूँ, क्या कहते हैं, ठीक है, फ्लटर के अंदर। और फ्लटर के अंदर होती है जावा और कोटलिन, ठीक है। तो उसके अंदर एक्सएमएल भी होती है। तो अभी मैं आपके लिए आईए के लिए और जो अभी विद्युत विभाग की वैकेंसी आ रही है उसके लिए एक एचटीएमएल की और सीएसएस की पूरी सीरीज बना दूंगा, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। प्रैक्टिकल वाइज सारी चीजें पढ़ेंगे इसमें, देखो टाइटल टैग और प्लस पूरा टाइटल टैग यूआई लिस्ट सब कुछ बताई गई है, पूरा अपन एकदम उससे पढ़ेंगे कि कैसे क्या चीजें काम करती है, वो आप समझेंगे, ठीक है। जय सिया राम देख लिए यहाँ पे, जय सिया राम बैकग्राउंड ये सब कुछ बनाया हुआ है मैंने। उसके बाद ये देखिए आपको फॉर्म बनाएंगे, आप फॉर्म को एक दूसरे से लिंक करना बता दूंगा, सब चीजें बता देंगे। इसको डालना कैसे, आप इसको हीरोको पे डाल सकते हैं, कैसे गिटहब पे डाल सकते हैं, हर चीज मैं आपको सिखा सकता हूँ, ठीक है। पर चैनल से जुड़ना, ये चैनल आपको बहुत कुछ सिखाने वाला है और आपको एग्जाम क्लियर करवा के आएगा, ठीक है। थैंक यू। तो आप आई होप समझ गए होंगे क्या स्पीड आपको चाहिए क्या नहीं चाहिए। तो फालतू आप बेखावे मत आइए और टाइपिंग पर ध्यान दीजिए। थैंक यू।